हेलो आदाब, हाउ टू मशीन में आपका स्वागत है। आज हम करिश्मा एल्बम डिज़ाइनिंग सॉफ्टवेयर अनबॉक्स करेंगे। ये अमेज़ोन से मंगाया है। इसका प्राइस है देखो 700 रुपीज़ और ये सॉफ्टवेयर 1 ईयर वैलिडिटी है इसका लाइसेंस का। देखते रहिए हाउ टू मशीन। सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। और ये सॉफ्टवेयर का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अमेज़ॉन और ईबे वेबसाइट का मिल जाएगा लिंक। सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन के बारे में बात करेंगे। सिस्टम का कॉन्फ़िगरेशन i3 प्रोसेसर, रैम 8 GB रैम, 500 हार्ड डिस्क, 500 GB हार्ड डिस्क कंपलसरी चाहिए जब आपका सॉफ्टवेयर अच्छी तरीके से काम करेगा। डल डाल देना। चलो जाके शार्प कर लेने के बाद देख के